Hello everyone. So in this video I'm going to tell you about the vowel sound. So in alphabet there are 5 vowels: A, E, I, O, U, and every vowel has two sounds. The first is long sound and the second is sounds. So now I'm going to tell you about the sound of every vowel. Hello dear, I'm A. So my name is A and I create two sounds. The first is long and the second is short. And now I'm going to call my friend and she is E. Yes, you can meet her. So how are you, E? Yes, I'm fine, friend. And what about you? I'm great. Thank you for asking me. So now I'm E and I also create two sounds. The first is long and the second is short, and we always help each other. Okay, so now I think we should call our next friend. Yes, friend. So now this is our I. Yes. So how are you, I? I'm also fine, friend. And what about you? We are also great. So yes, friends, I'm I and I also create two sounds. Okay, so now next friend we should call, that is a cutest. Oh yes, this is O. So O also has two sounds. Yes, O. Yes, you can say I also have two sounds, the long and then short. Okay, and then the next and our last friend, it is our family member. This is a U. Yes, hello, how are you? Yes, so my name is You and I also have two sounds, the long and short. So I will show you my every sound, friends. Okay, so now A is saying, yes, we all are. It means friends and we always help to each other and we are just live like a family. Okay, तो हम सब फैमिली की तरह रहते हैं और हम 5 फ्रेंड्स हैं और हम जो हैं दो साउंड्स रखते हैं और ये आपको हम सिक्वेंसली सारी चीज़ें बताएंगे. तो क्लास स्टार्ट करें. So now you can see there is a and he's telling us about the sound of it. Okay, so A is telling us he has two sounds. The first is the short sound and the second is the long sound. But how we will have to create the sound? So I'm going to tell you. The short sound, first of all, you can see this is, it means you have to say kids. और आप इस चीज़ को समझेंगे. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू डू प्रिटेंड. इट मीन्स आपको एक प्रिटेंड करना है कि लाइक यू आर ईटिंग एन एप्पल. सो नाउ होल्ड एन एप्पल. इट मीन्स जस्ट वी आर प्रिटेंडिंग. हमारे पास एप्पल नहीं है तो मैं ऐसे ही अज्यूम करेंगे और बच्चों को एक्टिविटी से ही सिखाया जाता है. इट मीन्स इसी तरीके से हम प्रिटेंड करते हैं रोल और वहाँ सिखाते हैं. तो एक एप्पल और उसके बाद आप अपना माउथ ओपन करेंगे कि आप एक बड़ी बाइट ले रहे हैं. ए और एक अंदर से साउंड भी क्रिएट होना चाहिए. ए तो जो हम एप्पल खाने के लिए अपने माउथ को ओपन किए हैं और साउंड निकाल रहे हैं यही आपका ए का शॉर्ट साउंड होता है. ए लेटर का नेम है ए पर साउंड क्या निकल रहा है? शॉर्ट साउंड ए. तो अब यहाँ पे हम ऐसे पढ़ाएंगे. सी, यहाँ पे सी का साउंड होता है ख एंड ए का साउंड होता है ए एंड टी का साउंड होता है ठ. सो ख थ. इट्स कैट. बच्चों के दिमाग में एक कैट की इमेजिनेशन आ गई. यस, दैट इज अ कैट एंड ही गॉट द स्पेलिंग. उनको स्पेलिंग भी याद होगी राइमिंग तरीके से. कैट. ओके, सी को हमेशा इट मीन्स फॉरेन में ख साउंड ही किया जाता है. आफ्टर दैट यू कैन सी यू हैव टू लर्न द ब. इट मीन्स बी. सो ब. आफ्टर दैट द ए शॉर्ट साउंड ए, then th. th, bat. Bat. Then the next is d. This is the, it means we have to do activity when we are, it means creating the sound of d. So d. So d, d, dad. So short sound हो गया a का a. Now the last is, this is the action of s. Whenever you are creating the sound of s, and that time you have to do this action and always you have to do the action with your left hand. Okay, because हम एक मिरर की तरह वर्क करते हैं बच्चों के लिए, तो वहाँ पे हमें हमेशा अपने लेफ्ट हैंड से वर्क करना होता है जिससे वो एक मिरर की तरह शो होता है और बच्चे अपने राइट हैंड से वर्क करना स्टार्ट करते हैं. तो दिस इज द
एंड द, एट, सैट, सैट। यहाँ पे आप कुछ फिक्स भी लगा सकते हैं। यहाँ पे जैसे मैं बोल रही हूँ सैट, तो सैट शो करवाएं। एंड डैड, तो डैड मतलब उनके डैड जो है, डैड बच्चा साथ में हो, वैसी कोई पिक्चर। एंड द बैट एंड द कैट। यहाँ पे सारी चीज़ें आप शॉर्ट साउंड समझ गए होंगे। प्रिटेंडिंग यही करनी है। प्रिटेंड आपको ये करना है कि एप्पल खाते टाइम आपका मुंह कैसे ओपन होता है, ए। यहाँ एक छोटी सी बात बताना चाहूँगी कि ए और ई के शॉर्ट साउंड में थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है, बड़ों को होता है, तो बच्चों के लिए तो ये ऑब्वियसली होना ही है। तो इसलिए यहाँ एक्शन को हम ध्यान देंगे कि ए, ये एप्पल की तरह खाने के लिए जो हम मुंह ओपन करते हैं वहाँ एक साउंड क्रिएट होगा, वो ए का शॉर्ट साउंड है। नाउ आई एम गोइंग टू टेल यू अबाउट द लॉन्ग साउंड। लॉन्ग साउंड, देयर वी हैव टू मेक वन स्टोरी। हाउ, कैसे स्टोरी बनाना है? सो नाउ यू हैव टू टेल, once upon a time there were two friends, A and E. एक समय की बात है, दो दोस्त थे, वो दोनों कहीं घूमने जा रहे थे। तो रास्ते में जाते समय हुआ क्या कि वहाँ पे उनकी किसी से मुलाकात हुई, और वहाँ पे ऐसा हुआ कि जो ए था वो बोल रहा था और ई थी वो क्वाइट थी। क्यों? क्योंकि ई बोली कि हम दोनों साथ में बोलेंगे तो वो समझ नहीं पाएंगे कि हम बताना क्या चाह रहे हैं। इसलिए वो जो भी क्वेश्चंस कर रहे हैं, ए यू आर माई फ्रेंड, सो दैट्स वाई यू हैव टू स्पीक वॉट एवर दे आर आस्किंग। आई एम गोइंग टू बी क्वाइट। मैं चुप हो रही हूँ और आप बोलिए, क्योंकि आप मेरे अच्छे दोस्त हो, तो आपको बोलने का मैं मौका दे रही हूँ। तो यहाँ पे बच्चों को ऐसी स्टोरी के थ्रू समझाते हैं, तो इसलिए यहाँ पे ए साउंड करता है और जो ई है वो यहाँ पे क्वाइट हो जाती है। कैसे, मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले यहाँ पे ए जो लेटर का नेम है वही हम यहाँ पे साउंड करते हैं। यहाँ पे हम ए का साउंड नहीं करते, यहाँ पे जो लेटर का नेम है वही साउंड करते हैं। तो चलिए साउंड करते हैं। ड, ए, ठ, ड, एट, डेट। डेट यानी तारीख होती है। सो ई यहाँ पे गुड फ्रेंड की तरह वर्क करी और ये हो गई क्वाइट। मुंह को अपने बंद कर लिया इसने, तो हुआ साउंड ड, ड, ए, ट, डेट। यहाँ पे ए का हमने ए साउंड नहीं निकाला, वो शॉर्ट है। लॉन्ग साउंड वही होता है जो लेटर का नेम है। ए नीचे की तरफ आए, फिर यहाँ पे हमको एक दिख रहा है एक वर्ड, यहाँ पे ग ग ग ग ग एंड ए, लेटर का नेम लेना है ए, एंड ठ, ई अगेन क्वाइट बिकॉज शी इज अ गुड फ्रेंड ऑफ ए, so that's why it is giving a cross. So g, eight, gate. Now the next l का साउंड हमेशा जैसे बच्चे लॉलीपॉप लिक करते हैं, eight, e again quiet, so late, late. The next is k, k, k and a and k. अब यहाँ पे सारी चीज़ें ज़ोलिफोनिक्स में मैं आपको बताऊंगी, पर यहाँ बता देती हूँ। सी को जब भी हम यहाँ पे एक्शन शो करते हैं तो ख, एंड जब के लिए साउंड करते हैं तो ख। सी एंड के दोनों का साउंड सेम ही है, बस यहाँ पे एक्शन बताते टाइम हम ख कैट, ख कुकीज़ एंड ख किंग करके यहाँ पे शोल्डर्स पे आ जाते हैं हमारे हैंड, और कुछ इस तरीके से हम उसको शो करते हैं। तो यहाँ पे हो गया ख, ए, ख, खे, ई अगेन क्वाइट। यहाँ पे ई भी चुप है। तो यहाँ पे मैंने आपको ए के लॉन्ग साउंड के बारे में बताया कि यहाँ पे हमेशा ए के साथ जब ई होती है तो ई हमेशा क्वाइट होती है और ए ही बोलता है। तो जब भी बच्चों को बताएं तो इस तरीके से बताएं, और वहाँ पे बच्चे जब साउंड क्रिएट करते हैं तो वो बहुत ही उनको मैजिक की तरह लगता है, और जैसे हम मैजिक रूल भी कहते हैं कि यहाँ पे ई हो के भी साउंड नहीं क्रिएट कर रही है। तो यहाँ पे किस तरीके से स्टोरी बनाते हैं तो हमेशा उनके माइंड में रहता है कि हाँ ये दोनों फ्रेंड्स है, ई इज़ क्वाइट एंड ए इज जस्ट क्रिएटिंग साउंड। सो आई होप आपको बहुत अच्छे से सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। इनके सारे वावल्स के ऐसी तरह लॉन्ग एंड शॉर्ट साउंड मैं आपके लिए वीडियो बनाऊंगी और सेंड करूँगी। टेक केयर।